A very good morning, class. This is your biology teacher, Rinki. And today, I'm going to explain the next topic of this chapter. That is the DNA and its structure. Okay? Very interesting topic. Because exam mein mostly jo questions aate hain, wo DNA ya uske replication se aate hain. That is why I'm saying that as whole, these units are very important. Right? Okay. So, yes guys, one more thing, you all are very aware that ki in our previous class, we all have learned about the nucleic acid. और वहां मैंने बोला भी था कि nucleic acid का directly link है DNA से, okay? Because there is a two kind of genetic material which is found in the living system. First one is DNA and second one is the RNA, right? और you know that ना, nucleic acid is what? Is the polymer of nucleotide. Now you are aware ki what is the nucleotide and nucleoside. Okay. So, our first thing which is related to the DNA. That is the extended form of DNA. Deoxyribonucleic acid. Okay. And we all know that ki it is a genetic material. Okay. Which carry the information, okay, which carry information from parents to their offsprings. Okay, these are the principle of DNA, right? So you know that na, our body is show the organ system level of organization. Or ye organ system level of organization kya hai? When a cell cluster, so they form a tissue. Or when tissues cluster, so they form a tissue system, organ and organ system. Or we are the complex organism. Hum kaise hain? We are the complex multicellular organism. Okay. That means our body is made up by the billion number of cells. And each cell has their nucleus. Okay. Un sabhi cells ke paas kya hota hai? Apna nucleus hota hai. Bhai, ye hamari body ka controlling center hai. Okay, these are the controlling center of our body which control all the activities which is occur inside our body. Okay, hamari body mein jitni bhi activities hai un sab ko control karne ka kaam kar raha hai. That is why it is known as the controlling center of each cell. Okay, so you can say that it is a brain of our cell. Each cell of our body, each cell of individual has their own DNA. Okay, unka apna own DNA. DNA is the long polymer of deoxyribonucleotides. Ab yahan dekho maine kya likha hai? It is a long polymer of deoxyribonucleotide. Aur nucleic acid mein kya likha tha maine? It is a polymer of nucleotide. Okay. So that means nucleic acid ka jo nucleotide hai, uska bhi polymer, jab bahut sare nucleotide karne ek dusre se link hote hain, to wo kya banate hain? Bhai, DNA form karte hain. So we can say that the monomer unit of DNA formation is the nucleotide. Right? The nature of the DNA is acidic. Okay, so you can say that nucleus having an acidic substance which is known as the DNA. देखो, I am saying that कि DNA की formation के लिए जो monomer unit है वो nucleotide है. तो आप कह सकते हो कि एक साथ many nucleotides. Okay, ये क्या है हमारे nucleotides है. Okay, एक साथ जब बहुत सारे nucleotides joined होते हैं तो वो क्या form करते हैं? They form a DNA. So we can say that DNA having a polynucleotide chain. Okay, polynucleotide क्यों? एक nucleotide यहाँ पर है, दूसरा फिर attach हो गया, तीसरा फिर हो गया, fourth, fifth, sixth, as so on. So काफी number से nucleotide attach होते जाते, तो उसे polynucleotide कहा जा रहा है. That is why DNA is known as a long polymer of deoxyribonucleotide. क्लियर यहां तक डीएनए. ओके, सो हियर गाइस, यहां समझो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पॉलीन्यूक्लियोटाइड. एंड दीज पॉलीन्यूक्लियोटाइड आर द हेट्रोपॉलीमर्स. ओके, व्हाई आई एम सेइंग दैट इट इज अ हेट्रोपॉलीमर, बिकॉज यू नो दैट जब न्यूक्लियोटाइड का फॉर्मेशन होता है फॉस्फोरिक एसिड लगते हुए. ओके, तभी तो डीएनए एसिडिक नेचर का है. ओके,
एंड वी नो दैट शुगर मॉलिक्यूल्स ओके इसके साथ एक और चीज रखती है जिसको कहते हैं हम नाइट्रोजन बेस। अभी ये सब अवेयर है ना हम लोग ये क्या चीज होती है राइट। तो नाइट्रोजनस बेस में हमें पता है एडिनिन होता है, गुआनिन होता है, साइटोसिन होता है और थायमिन होता है। यूरेसिल इज ऑल्सो नाइट्रोजनस बेस, उसका केस अभी बताऊंगी ओके। अब यहाँ देखो सारी चीजें डिफरेंट है ओके है, होमो तो नहीं है ना कंडीशन, हेट्रो कंडीशन है। दैट इज व्हाई आई एम सेइंग दैट इज अ हेट्रो पॉलीमर पॉली न्यूक्लियोटाइड चेन। क्लियर यहां तक ओके। किसी भी डीएनए की जो लेंथ होती है वो डिसाइड तभी की जाती है जब हम वहां पे नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड चेन्स को ओके नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड को काउंट करें ओके। तो यू कैन से दैट द लेंथ ऑफ डीएनए डिसाइडेड बाय द नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड प्रेजेंट इन अ सिंगल चेन्स ओके। क्लियर है। तो प्यूरिन है हमारा, यू नो दैट प्यूरिन ऑलवेज बाइंड विद द पाइरिमिडीन ओके। सो डीएनए के केस में एडिनिन ऑलवेज बाइंड विद थायमिन ओके। एडिनिन जो प्यूरिन है वो किससे बाइंड होगा भाई, पाइरिमिडीन के थायमिन से बाइंड होगा ओके। एंड ग्वानिन इज ऑलवेज बाउंड विद अ साइटोसिन राइट। अब यहाँ पे देखो मैंने डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड रखा है, एडिनिन और जब थायमिन से बाइंड होता है तो दे क्रिएट अ डबल बॉन्ड, और जो ग्वानिन साइटोसिन से बाइंड होता है तो दे ऑलवेज क्रिएट अ ट्रिपल बॉन्ड। ये रटने वाली चीजें हैं, याद रखना भाई। और ये बॉन्ड कौन सा है, हाइड्रोजन बॉन्ड है, बता चुकी हूँ ओके। एक और चीज, डीएनए में यही नाइट्रोजनस बेस होते हैं। अगर मैं आरएनए की बात करूं तो आरएनए में थायमिन के प्लेस पर यूरेसिल अटैच होता है। यहां तक क्लियर कि डीएनए क्या होता है। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ द डीएनए। सो फर्स्टली वी विल डिस्कस अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ पॉली न्यूक्लियोटाइड ओके। बिकॉज वी नो दैट डीएनए क्या है, लॉन्ग पॉलीमर चेन ऑफ पॉली न्यूक्लियोटाइड ओके। तो यू नो दैट पॉली न्यूक्लियोटाइड कैसे हो गए, पहले तो आप न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रक्चर बनाओ मुझे ओके। न्यूक्लियोटाइड कैसे होते हैं भाई, शुगर मॉलिक्यूल ओके, हियर द नाइट्रोजन बेस इज अटैच ओके, एंड हियर द फॉस्फेट ग्रुप इज अटैच। कार्बन होता है यहां पर, सेम है ना भाई, कोई मैं ऐसे बना देती हूँ कार्बन फॉस्फेट ग्रुप। इट इज अ न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड हैविंग अ फॉस्फेट ग्रुप, शुगर मॉलिक्यूल एंड नाइट्रोजनस बेस, वो कोई भी हो सकता है, एडिनिन लगा लो यहाँ पर। OH ग्रुप है H NH, ऐसी कंडीशन होती है। अब अनदर चेन हमें न्यूक्लियोटाइड की इस न्यूक्लियोटाइड से अटैच करानी है, तो हमें क्या करना होगा, पहले तो एक न्यूक्लियोटाइड बना लेते हैं यहाँ पर नाइट्रोजनस बेस ओके, एच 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 ओ एच एंड हेयर कार्बन मॉलिक्यूल अटैच विद द, इस तरीके का होगा ना फॉस्फेट को ओपन करके देखे तो ओ एच सॉरी कार्बन ओ एंड ओ एच, ऐसे ही होता है ना भाई। आप देखो जब दो न्यूक्लियोटाइड चेन आपस में ज्वाइन होती है ओके, तो उस वक्त एक सेम बॉन्ड बनता है जो कि एक फॉस्फेट ग्रुप को शुगर मॉलिक्यूल से जोड़ने में हेल्प कर रहा था। वो कौन सा था भाई, बताओ बताओ जल्दी बताओ। यस इट इज अ फॉस्फोएस्टर बॉन्ड ओके। यहाँ पे जब फॉस्फेट कार्बन, कौन सा कार्बन है भाई, कार्बन फिफ्थ पे अटैच हो रहा था, तो उस वक्त वो एक बॉन्डिंग क्रिएट कर रहा था। वो बॉन्डिंग क्या थी, फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्डिंग। क्लियर, ऐसी एक बॉन्डिंग फिर एस्टिफिकेशन रिएक्शन होती है यहाँ पर ओके। सेम कि यहां से मॉलिक्यूल ऑफ वाटर रिलीज हो जाएगा ओके। अब यहां से अगर मैं मॉलिक्यूल ऑफ वाटर रिलीज कर दूं ठीक है, तो जो अटैचमेंट होगा वो इस तरीके का होगा। This is also ester bond, sugar molecule का phosphoric acid से attachment हो रहा है,
मतलब कि लिंकिंग हो रही है, तो वो ऑल्सो क्रिएट क्या कर रहा है, फॉस्फोएस्टर बॉन्ड बना रहा है। तो इसी वजह से कहा जाता है व्हेन द न्यूक्लियोटाइड चेन अटैच विद ईच अदर, ओके, तो देखिए फॉर्म आर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्डिंग, डीएनए में जो बॉन्डिंग देखी जाती है फॉस्फेट और फॉस्फेट एंड शुगर मॉलिक्यूल के बीच में और दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में, वो कौन सी होती है, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, ओके। देखो एक बॉन्ड तो यहाँ पे बना, ओके, एक बॉन्ड यहाँ पे बना, दूसरा बॉन्ड एक न्यूक्लियोटाइड को दूसरे न्यूक्लियोटाइड से अटैच करने के लिए बना यहाँ पे, तो हो गया ना, इट इज अ फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। कि डीएनए के स्ट्रक्चर में फॉस्फोएस्टर बॉन्ड वो प्लेसेस पे बन रहे हैं, इसलिए उसको हमने क्या बोल दिया, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड कह दिया, ओके। अब समझ में आया कैसे एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से अटैच होता है, यहां तक अगर क्लियर हो तो आगे बढ़े, राइट। मैं इसको थोड़ा छोटा करके बना लेती हूँ। सो गाइज हियर ऐसे ही कुछ स्ट्रक्चर देखेगा, मैं फिर रिपीट कर रही हूँ। देखो दीज आर द न्यूक्लियोटाइड, व्हेन वन न्यूक्लियोटाइड जॉइन विद द सेकंड न्यूक्लियोटाइड, ओके, तो दे ऑल अगेन क्रिएट अ बॉन्डिंग, और वो जो बॉन्डिंग होगी वही एसिड और एसिड एंड एल्कोहल के बीच में बॉन्डिंग हो रही है, तो वो कैसी एस्टरीफिकेशन रिएक्शन होगी, और वो क्या क्रिएट करेगा, फॉस्फोएस्टर बॉन्ड। दो जगह पे फॉस्फोएस्टर बॉन्ड बन रहा है, एक यहां पे बन रहा है और एक बन रहा है जब हमारा फॉस्फोरिक एसिड शुगर से अटैच होने में बना रहा था, ओके, इसलिए यहाँ पे बोल देते हैं हम फॉस्फोडाइस्टर बॉन्डिंग, ठीक है। अब यहां देखो, जब कभी भी किसी भी डीएनए की मोइटी को डिसाइड किया जाता है, देखो यहां देखो वो फर्स्ट न्यूक्लियोटाइड, ओके, वो फर्स्ट न्यूक्लियोटाइड जिससे डीएनए का स्ट्रक्चर बनना स्टार्ट हुआ है, ओके, उसका जो फॉस्फेट ग्रुप होगा वो हमेशा फ्री रहेगा, क्या रहेगा, फिफ्थ कार्बन है भाई, इट इज अ फिफ्थ कार्बन, कहां से स्टार्ट होती है नंबरिंग, 1, 2, 3, 4 एंड 5, फिफ्थ कार्बन पे वो फर्स्ट फॉस्फोरिक एसिड जो कि अटैच रहता है, ओके, PO4 जो फॉस्फेट ग्रुप अटैच रहता है वो कैसा रहता है, हमेशा फ्री रहता है, क्या रहता है, फ्री रहता है। देखो भाई यहां से स्टार्टिंग हो रही है, फिर उसके बाद से तो चेन बन रही है, तो यहाँ का जो फॉस्फेट ग्रुप है वो तो फ्री रहेगा हमेशा, तो इस कंडीशन को कहा जाता है 5' मोइटी। ये क्या है, किसी भी डीएनए चेन का हेड है भाई, ओके, क्लियर। फिर बोल रही हूँ, फर्स्ट का न्यूक्लियोटाइड जहां से डीएनए का स्ट्रक्चर फॉर्म होना स्टार्ट होता है, इसका फॉस्फेट ग्रुप जो फिफ्थ कार्बन पर है वो हमेशा फ्री रहता है, दैट इज वाई दे क्रिएट द हेड मोइटी, जिसको क्या कहा जाता है, 5' एंड, इसको ऐसे भी लिखते हैं 5' एंड्स, क्लियर यहां तक। अब सेकंड थिंग सुनो, ओके, वही सेम थिंग कि जब डीएनए का स्ट्रक्चर यहां से फॉर्म हुआ है, बनना स्टार्ट हुआ, तो कहीं पे तो एंडिंग होगी, तो यहां पे देखो वो लास्ट न्यूक्लियोटाइड जिसका थर्ड कार्बन पे प्रेजेंट OH ग्रुप हमेशा फ्री रहता हो, ओके, ये थर्ड कार्बन है ना, 1, 2 एंड 3, तो इस पे जो OH ग्रुप है वो फ्री रहता हो, क्योंकि इसके बाद अब डीएनए स्ट्रक्चर नहीं बना, मान लो मिलियन नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड कनेक्ट हो गए, कहीं तो एंड होगा, कहीं तो लास्ट पॉइंट होगा, तो वो जो लास्ट न्यूक्लियोटाइड होगा उसको जो उसके जो थर्ड कार्बन पे OH ग्रुप है वो हमेशा फ्री रहेगा, तो वी कैन राइट हियर जो थर्ड कार्बन है वेयर द OH ग्रुप इज लोकेटेड इज फ्री, तो वो उस डीएनए की क्या कहलाएगी, 3' मोइटी, जो कि क्या है, एज टेल वर्क करेगा, ओके, तो उसको हम लिख सकते हैं 3' एंड, राइट। तो वी कैन से दैट कि ड्यू टू द प्रेजेंसी ऑफ फ्री फॉस्फेट ग्रुप ऑन अ फिफ्थ कार्बन एंड फ्री OH ग्रुप ऑन अ थर्ड कार्बन नोन एज द 5' to 3' मोइटी, ओके, उस मोइटी को क्या कहा जाएगा, 5' to 3', ये एक स्ट्रैंड की बात कर रही हूं अभी मैं, राइट। डीएनए का अभी एक ही साइड का स्ट्रक्चर क्रिएट करा है हम लोगों ने, यहां तक क्लियर है। जब कभी भी हम डीएनए के एक स्ट्रैंड की बात करते हैं तो उसका जो दूसरा स्ट्रैंड होता है वो उसके एंटी पैरेलल होता है, ठीक है,
वो उसका मान लो इस डीएनए का हेड पोर्शन ये था और टेल पोर्शन होगा, तो इसके सामने जो डीएनए का स्ट्रैंड होगा जो डीएनए को फुल कंप्लीट बनाएगा वो उसके टेल पोर्शन से स्टार्ट यहाँ से होगा और हेड पोर्शन के नीचे होगा। सो हियर गाइस द डीएनए जस्ट लुक लाइक दैट, ओके दिस इज द कंप्लीट स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए जो कि मैंने पहले से ड्रॉ करके रखा हुआ था। यू हैव टू लर्न दिस स्ट्रक्चर एंड यस ऑफकोर्स प्रैक्टिस दिस स्ट्रक्चर। ओके देखो क्या होता है, जो फिफ्थ पोजीशन पे फॉस्फेट ग्रुप है विच इज अटैच टू द शुगर मॉलिक्यूल एंड दिस शुगर मॉलिक्यूल अटैच टू द नाइट्रोजन, क्लियर। सेम अगेन ये शुगर मॉलिक्यूल से एक और फॉस्फेट ग्रुप अटैच होता है जो कि फिर अटैच होता है शुगर मॉलिक्यूल से और ये नाइट्रोजन बेस होता है, ऐसी कुछ है अरेंजमेंट। फिर इसका अटैचमेंट होता है अनदर न्यूक्लियोटाइड के फॉस्फेट से जो कि शुगर से अटैच रहता है और नाइट्रोजनस बेस से अटैच होता है, ऐसी कुछ है। ओके हम इस तरीके की एक न्यूक्लियोटाइड चेन बना ले, क्लियर। यही है, दिस इज द फाइव प्राइम एंड और जो ये एंड होगा वो क्या होगा हमारा थ्री प्राइम एंड, राइट। ऐसे ही सिंपल वे में जो मैंने फोल ओपन करके स्ट्रक्चर दिखाया था वो ऐसे क्लोज कर दो स्ट्रक्चर को तो इस तरीके से दिखेगा। अब मुझे इसका कॉम्प्लीमेंट्री बनाना है स्ट्रैंड, वो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड जो कि उसके जस्ट उल्टा होगा, ठीक है, क्योंकि नाइट्रोजन को नाइट्रोजन से कनेक्ट कर रहा है। अगर मुझे इसको एज इट इज बना होगा तो नाइट्रोजन तो आगे चला जाएगा, तो उसके लिए क्या है कि नाइट्रोजन को इस नाइट्रोजन के सामने लेकर आना है, तो उसे उल्टा कर देंगे, ठीक है। उल्टा करने के लिए हमें करना होगा कि हम क्यों ना डीएनए को नीचे से उठा के ऊपर रख दें, ऐसे जो घुमा के रख दें। मान लो स्ट्रैंड बन ऐसे रहा था भाई, मैं क्यों ना डीएनए को ऐसे ही रख दूं मैं उल्टा, ताकि टेल पोर्शन ऊपर आ जाए और हेड पोर्शन नीचे चला जाए, तो कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा वो उसका। ऐसे ही हम करते हैं। अब इस नाइट्रोजन से अनदर नाइट्रोजन ज्वाइन हो गया और उससे शुगर मॉलिक्यूल, क्लियर। फिर अगेन इस नाइट्रोजन से अनदर नाइट्रोजन, ठीक है, इससे शुगर मॉलिक्यूल और इससे फॉस्फेट ग्रुप, ओके। अब इन दोनों की लिंकिंग कैसे होगी, ठीक है। फिर डबल बॉन्ड नाइट्रोजन बेसिस शुगर मॉलिक्यूल एंड फॉस्फेट ग्रुप, आ गया भैया समझ में। फिर इसका ट्रिपल बॉन्ड नाइट्रोजन बेसिस शुगर मॉलिक्यूल फॉस्फेट ग्रुप, ओके। फिर इसका फॉस्फेट ग्रुप, अब यहां देखो डबल बॉन्ड नाइट्रोजन बेस शुगर मॉलिक्यूल एंड दी फॉस्फेट, ऐसा कुछ अरेंजमेंट होगा, यही तो दिखता है हमें अरेंजमेंट। तो लेकिन यहाँ पे हमने उसको घुमा के लिखा, तो यहाँ पे जो मॉइटी होगी वो क्या होगी थ्री प्राइम और लास्ट में जो होगी वो क्या होगी फाइव प्राइम, ऐसे ही होगा। अब देखो कि जो बैकबोन बन रही है, ओके, यहाँ दोनों साइड में देखो डीएनए की जो बैकबोन बन रही है जिससे नाइट्रोजनस बेस अटैच हो रहे हैं वो क्या है शुगर फॉस्फेट बैकबोन, शुगर है फिर फॉस्फेट, शुगर है फिर फॉस्फेट। इसलिए एनसीईआरटी सेज दैट कि डीएनए बैकबोन इज मेड अप बाय द शुगर फॉस्फेट विच इज कनेक्टेड बाय द फॉस्फोडाइस्टर लिंकिंग। यस, जब एक शुगर मॉलिक्यूल से यहाँ पे लिंकिंग होती है तो एक एस्टर बॉन्ड यहाँ बनता है, दूसरा एस्टर बॉन्ड दूसरे न्यूक्लियोटाइड को ज्वाइन करने के लिए बन रहा होता है, इसलिए यहाँ पे जो लिंकिंग शो की जाती है वो कैसी होती है फॉस्फो डाई एस्टर लिंकिंग, ओके। राइट है कि डीएनए की जो बैकबोन होती है कैसी होती है, बैकबोन इज शुगर फॉस्फेट, क्लियर यहां तक, ओके। यस, यहां देखो मैंने डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड, जब एडिनिन बॉन्ड एडिनिन थायमिन से कनेक्ट हो, मान लो यहाँ पे एडिनिन था और यहाँ मान लो क्या होगा क्यों डबल बॉन्ड है, जब एडिनिन थायमिन से कनेक्ट होता है तो दे फॉर्म अ डबल हाइड्रोजन बॉन्ड डबल बॉन्ड, जब ग्वानिन साइटोसिन से, ओके, जब ग्वानिन साइटोसिन से अटैच होता है तो दे फॉर्म अ ट्रिपल बॉन्ड, फिर यहाँ पे एडिनिन होगा भाई और यहाँ पे थायमिन, ग्वानिन साइटोसिन एडिनिन एंड थायमिन, कितनी भी न्यूक्लियोटाइड चेन जोड़ लो आप लोग, राइट। तो यहां तक क्लियर है कि शुगर फॉस्फेट बैकबोन क्यों बोल रहे हैं डीएनए की, क्योंकि शुगर फॉस्फेट बैकबोन से ही डीएनए का पूरा अरेंजमेंट हो रहा है और ये जो लिंकिंग हो रही है किससे हो रही है फॉस्फोडाइएस्टर लिंकिंग से हो रही है, क्लियर यहां तक, ओके। आगे बढ़े नेक्स्ट कि यस
डीएनए के इस तरीके के अरेंजमेंट की वजह से डीएनए लुक लाइक अ डबल हेलिकल स्ट्रक्चर. ओके, डीएनए जब अरेंज इस तरीके की शुगर फॉस्फेट बैकबोन बनाता है, अरेंजमेंट ऐसा होता है, तो वो इस तरीके का दिखता है. इस तरीके का डीएनए देखने को मिलता है, इसलिए कहा जाता है डीएनए शोइंग द डबल हेलिकल स्ट्रक्चर ड्यू टू दी दोज अरेंजमेंट जो अभी हमने पढ़ा था. ओके, वो इस तरीके का अरेंजमेंट शो करता है. इट इज द 5' एंड और हेयर दी 3'. ओके, हेयर दी 3', क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री स्टैंड है डबल हेलिकल, तभी तो हेलिक्स फॉर्म होंगे भाई. तो 5', यहां तक क्लियर? ठीक है. अब एक और चीज, जब डीएनए का स्ट्रक्चर फॉर्म हो रहा होता है तो दे शो द एंटी पैरेलल पोलैरिटी. ओके, एंटी पैरेलल पोलैरिटी तो है ये, एंटी पैरेलल पोलैरिटी, राइट? ओके, अब यहां देखो इस स्ट्रक्चर में, वहां पे तो मैंने ओपन करके बता दिया था कि स्ट्रक्चर क्या, लेकिन यहां देखो तो आप लोगों को एक एक टर्म दिख रहा है, राइट? मैं यहाँ पे लिखूं तो दीज आर द वन टर्म, दीज आर ऑल्सो अ वन टर्म. ओके, ऐसे बहुत सारे टर्न होते हैं भाई. ओके, डीएनए के स्ट्रक्चर के फॉर्मेशन के लिए ऐसे बहुत सारे टर्न होते हैं. ठीक है, कहा जाता है डीएनए के एक टर्न में 10 बेस पेयर होते हैं, 10 नाइट्रोजिनस बेस पेयर होते हैं. ओके, तो यू कैन से दैट कि ईच टर्न ऑफ डीएनए हेलिक्स हैविंग अ 10 नाइट्रोजिनस बेस. ओके, एक टर्न में कितने हैं? 10 नाइट्रोजिनस बेस होते हैं. अगर मैं इस तरीके से देखूं तो मान लो यहां पे एडिनिन है, तो एडिनिन की जॉइनिंग थायमिन से होगी. यहां पे ग्वानिन है, तो ग्वानिन की जॉइनिंग साइटोसिन से होगी. ठीक है, फिर एडिनिन, फिर थायमिन, फिर ग्वानिन, देन साइटोसिन. एडिनिन, थायमिन, ग्वानिन, साइटोसिन, ऐसे 10 का अरेंजमेंट होगा. ठीक है, अब यहाँ पे कैलकुलेट करें तो ईच टर्न हैविंग अ 10 नाइट्रोजनस बेस. ओके, 10 बेस पेयर, पेयर में ना बेस पेयर भी लिख सकते हैं हम यहाँ पर. पेयर में क्यों बोल रही हूँ मैं? क्योंकि एडिनिन और थायमिन का एक पेयर है, ग्वानिन और साइटोसिन का एक पेयर है. वहीं पर अगर मैं कैलकुलेशन करूं कि इन 10 बेस पेयर में कितने नाइट्रोजनस बेस जॉइन है, तो इन 10 बेस पेयर में 20 नाइट्रोजनस बेस आर जॉइन. 20 तो है, अगर कैलकुलेट करें तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, अगर यहाँ पे 7, 8, 9, 10 भी लिख लें तो 10 इस साइड एंड 10 इस साइड, तो हो कितने गए? 20 नाइट्रोजनस बेस इज जॉइन. क्लियर है यहाँ तक? कोई कंफ्यूजन तो नहीं हो रहा भाई? ठीक है, क्यों मैं बोल रही हूँ कि ईच टर्न ऑफ डीएनए हेलिक्स, ओके, ईच टर्न ऑफ डीएनए स्ट्रक्चर हैविंग अ 10 बेस पेयर एंड 20 नाइट्रोजिनस बेसिस, राइट? ओके, और एक और चीज बच्चा कि यहाँ पे ये जो डीएनए का स्ट्रक्चर मैंने बनाया, ये राइट हैंडेड है. कौन सा है? राइट हैंडेड डीएनए स्ट्रक्चर. कौन सा डीएनए है? बी डीएनए. 5 टाइप के डीएनए होते हैं वैसे, ए डीएनए, बी डीएनए, जेड डीएनए, जिगजैग डीएनए, ऐसे बहुत सारे डीएनए होते हैं. वो आप बड़ी क्लासेस में पढ़ोगे. यहाँ पे इतना समझो, डीएनए जो आपकी एनसीईआरटी में दे रखा है वो बी डीएनए, जो कि क्या है भाई? राइट हैंडेड है, राइट? यहां तक क्लियर? ओके, नेक्स्ट थिंग कि यस, इन बेस पेयर के बीच का जो गैप होता है, ओके, यहाँ पे देखो ये गैप, ओके, ये गैप, ओके, ईच बेस पेयर के बीच में जो जो गैप होता है वो कितना कैलकुलेट किया गया है? गैप 3.4 angstrom. क्लियर यहां तक? ओके, अगर मैं टोटल लेंथ की बात करूं, ओके, टोटल लेंथ ऑफ द डीएनए हेयर यहां से यहां कर तक, ओके, जो टोटल लेंथ होगी डीएनए की वो होती है आपकी 3.4 नैनोमीटर या फिर 34
आर्मस्ट्रॉन्ग। ओके, टोटल लेंथ क्या होती है 3.9 नैनोमीटर या फिर 34 आर्मस्ट्रॉन्ग। ठीक है, एनसीईआरटी में इस टोटल लेंथ को पिच ऑफ डीएनए भी कहा गया है। क्या कहा गया है, यहाँ लिख देती हूँ मैं PITCH, पिच ऑफ डीएनए। ओके, तो प्लीज डोंट गेट कंफ्यूज इन बिटवीन ऑफ पिच ऑफ डीएनए एंड टोटल लेंथ ऑफ द डीएनए। ठीक है, दोनों ही एक ही बात है। वो किसकी बात कर रहे हैं, लेंथ की बात कर रहे हैं डीएनए की। ठीक है, 5 प्राइम मोइटी से 3 प्राइम मोइटी तक जो लेंथ है वो कितनी रहती है, 3.4 नैनोमीटर या फिर 34 आर्मस्ट्रॉन्ग। यहां तक क्लियर? ओके, नेक्स्ट थिंग कि जब एक टर्न मूव करता है, एक हेलिक्स बन रहा होता है, तो उस वक्त ये जो गैप बन रहा है इन दोनों के बीच में, एक टर्न से दूसरे टर्न तक मूव होने में जो गैप बन रहा है, वो मेजर ग्रुप भी बनाता है और माइनर ग्रुप भी बनाता है। देखो यहाँ पे, देखो ये क्या है, काफी गहरा गैप है, तो इट इज नोन एज द मेजर ग्रुप। ठीक है, अब यहां देखो ये जो गैप है वो क्या बनेगा, शॉर्ट गैप है। ओके, तो उसको कहा जाता है माइनर ग्रूव। ओके, तो दिस इज द थिंग विच इज रिलेटेड टू द स्ट्रक्चर ऑफ द डीएनए। और जो फर्स्ट थिंग है जो कि मुझे हिस्ट्री से रिगार्ड, जो कि डीएनए की हिस्ट्री के रिगार्ड बतानी है, वो है कि द डीएनए एंड इट्स स्ट्रक्चर वॉज फर्स्ट आइडेंटिफाइड बाय द साइंटिस्ट हूज नेम इज फ्रेडरिक मिशर। ओके, ही वॉज द फर्स्ट साइंटिस्ट हु आइडेंटिफाइड द न्यूक्लिन। ओके, डीएनए को पहले न्यूक्लिन ही कहा गया था। ठीक है, और वो किस ईयर में हुआ था, इन द 1869 में। ओके, 1953 में इन्हीं के इस काम को पब्लिश कराया। ओके, या आप कह सकते हो डिस्कवर करा, रीडिस्कवर करा, तो वो थे हमारे दो साइंटिस्ट जो है हमारे जेम्स वॉटसन एंड फ्रांसिस क्रिक। ओके, जेम्स वॉटसन एंड फ्रांसिस क्रिक डिस्कवर द डबल हेलिकल स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए। ओके, डबल हेलिकल स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए, राइट, कि फ्रेडरिक मिशर ने तो न्यूक्लिन के बारे में बता चुके थे, वो बता रहे थे कि हाँ ऐसा कुछ होता है। इन्हीं की डिस्कवरी को जेम्स वॉटसन फ्रांसिस क्रिक ने प्रपोज करा और उसके बाद उन्हें नोबेल प्राइज भी मिला। मतलब काम इनका था, लेकिन अवार्ड किसको दिया गया, भैया इनकी भी मेहनत थी, उनके बाद इस चीज को सबके सामने लाने का काम तो इन्होंने ही करा था, राइट। ठीक है, अब एक और चीज कि जेम्स वॉटसन फ्रांसिस क्रिक ने जो 1953 में प्रपोज करता डबल हेलिकल स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए, वो भी उनका खुद का नहीं था, वो डेटा भी इन्होंने इन दोनों साइंटिस्ट से कलेक्ट करा था, मॉरिस विल्किन और रोजेलिंड फ्रैंकलिन के थ्रू, क्योंकि इन दोनों ने वर्क करा था एक्सरे डिफ्रैक्शन पे। ओके, ओके, इनके बाद इस डीएनए के ऊपर बहुत सारी रिसर्च स्टार्ट हो गई थी, उनमें से एक रिसर्च थी मॉरिस विल्किन और रोजेलिंड फ्रैंकलिन की, जिन्होंने एक्सरे डिफ्रैक्शन डेटा से पता कराया कि डीएनए बॉडी में जो न्यूक्लियस के अंदर एसिडिक सब्सटेंस है वो डीएनए है। इसी डेटा को आगे चल के प्रपोज कर जेम्स वॉटसन और फ्रांसिस क्रिक ने एज अ डबल हेलिकल स्ट्रक्चर ऑफ द डीएनए के नेम से। यहां तक क्लियर इनकी हिस्ट्री? ओके, इसी के बाद से हम लोग आज तक पढ़ते आ रहे हैं कि डीएनए जो है एक डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है, इन विच ईच स्ट्रैंड एक्ट एज अ टेम्पलेट। ओके, जो जिसमें पोलैरिटी क्या देखी जाती है, 5 प्राइम टू 3 प्राइम, मैं लिख सकती हूँ यहाँ पे, एक स्ट्रैंड की पोलैरिटी है, 5 प्राइम टू 3 प्राइम, और दूसरे की है 3 प्राइम टू 5 प्राइम। क्लियर है यहाँ तक? सो गाइस, नेक्स्ट इज द फैक्ट रिगार्ड्स डीएनए एंड आरएनए। कभी कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, इसलिए यहाँ पे बता रही हूँ। देखो, अगर डीएनए की बात करें, डीएनए इज मोर स्टेबल, क्यों स्टेबल है, बिकॉज इट देयर शुगर मॉलिक्यूल, जो शुगर डीएनए के फॉर्मेशन में लग रही है, देयर इज ओनली वन एच ग्रुप। ओके, उसके पास जो शुगर मॉलिक्यूल्स हैं
वहां पे एक ही एच का इन्वॉल्वमेंट होता है सेकंड कार्बन पे, राइबोस डीऑक्सीराइबोस शुगर का स्ट्रक्चर याद हो तो ठीक है। नेक्स्ट चेन कि यस ड्यू टू दी इट इज मोर स्टेबल बिकॉज इट हैविंग अ थायमीन ग्रुप, थायमीन नाइट्रोजनस बेस, ओके वो भी इसको मोर स्टेबल बनाता है। नेक्स्ट यस डीएनए की जो म्यूटेट रेट होती है इट इज वेरी स्लो, दैट इज इट इज अ मोस्ट सुटेबल जेनेटिक मटेरियल फॉर ऑल द लिविंग ऑर्गेनिज्म एक्सेप्ट वायरस, ठीक है। नेक्स्ट चेन कि यस ये जो डीएनए है इट इज इवॉल्व फ्रॉम द आरएनए, डीएनए का इवॉल्वेशन जो हुआ है वो आरएनए से हुआ है, क्यों? क्योंकि आरएनए पहले आया था, आरएनए वर्ल्ड दुनिया में आरएनए पहले आया था, आरएनए का ही केमिकल मॉडिफिकेशन हुआ तब जाके ये डीएनए बना, और इसकी केमिकल मॉडिफिकेशन ओके केमिकल मॉडिफिकेशन ऑफ आरएनए को ही डीएनए कहा जाता है, और उसके बाद से ही आरएनए जितनी भी डीएनए जितनी भी जेनेटिक इंफॉर्मेशन है उन सबको स्टोर करने का काम करने लगा, ओके आरएनए नहीं करता स्टोरिंग का काम, ओके। नेक्स्ट थिंग कि यस इजीली डिग्रेड नहीं होता, राइट अगर इसी के बिहाफ पर मैं आरएनए की बात करूं, इट इज अ राइबोस न्यूक्लिक एसिड, आरएनए हैव अ यूरेसिल और ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ यूरेसिल इट इज मोर रिएक्टिव, राइट एंड यस इट वाज अ फर्स्ट जेनेटिक मटेरियल, बट ये जेनेटिक मटेरियल किसमें था? वायरसेस के केस। नेक्स्ट यस आरएनए एक्ट एज अ कैटलिस्ट, कैसे बिहेव करते हैं ये? एज कैटलिस्ट बिहेव करते हैं, ओके और ये अनस्टेबल है, राइट क्यों है अनस्टेबल? क्योंकि इनके जो सेकंड कार्बन होता है, अगर राइबोस जो राइबोस शुगर आरएनए के फॉर्मेशन में लग रही है वहां पे जो सेकंड कार्बन होता है दोज हैविंग अ ओएच ग्रुप, और डीएनए में वो ग्रुप का डीएनए पे उस पोजीशन पे ओनली एच ग्रुप और वहां पे क्या है ओएच ग्रुप है, राइट। नेक्स्ट इज कि यस ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ दीज ओएच ग्रुप इट इज इजीली डिग्रेड, और वेरी इंपॉर्टेंट थिंग कि आरएनए जो होता है वो सिंगल स्ट्रैंड होता है, एंड ड्यू टू द सिंगल स्ट्रैंड इट म्यूटेट फास्ट, ओके। ये सारी छोटी छोटी पॉइंट्स हैं, फैक्ट है डीएनए और आरएनए से रिगार्ड, जो कि आपको एग्जाम में कभी कभी पूछ ही जाते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दी। होप यू गाइज अंडरस्टैंड कि वॉट इज द डीएनए एंड इट्स स्ट्रक्चर, और आरएनए और डीएनए के बीच में क्या रिलेशन है। सो लेट्स बाइंड अप आवर वीडियो, क्योंकि काफी लंबी वीडियो हो गई है, तुम लोगों को होप सब चीज समझ में आई हो। गॉड ब्लेस यू।